भारत अमेरिका ताल्लुकात में दरारें गहरी, मोदी हुकूमत को बड़ा मुआशी झटका। भारत और अमेरिका के ताल्लुकात बदतरीन सतह पर पहुंच गए। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक भारत अमेरिका खराब ताल्लुकात का असर भारत के अरबपति अफराद पर पड़ा। भारतीय अरबपति लॉबी फर्म्स के बावजूद अमेरिका से तजारती ताल्लुकात उस्तवार नहीं कर पाए। गौतम अडानी पर मुकदमा जाहिर करते हैं। जाती रवाबित और लॉबिंग अमरीकी कानूनी तरजीहात पर असरअंदाज नहीं हो सकती। टैरिफ तनाज़े के साथ मोदी ट्रंप राब्ता ना होने के बराबर रहा। सूरत हाल भारत के लिए मजीद तल्ख हुई। ट्रंप ने पाकिस्तान से कुर्बत बढ़ा दी। भारत अमेरिका ताल्लुकात में दरारें गहरी। आपको बता दें, मोदी हुकूमत को बड़ा मुआशी झटका। भारत और अमेरिका के ताल्लुकात बदतरीन सतह पर पहुंच गए। फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक भारत अमेरिका खराब ताल्लुकात का असर भारत के अरबपति अफराद पर पड़ा।